ಹೊಸಕೋಟೆ ತಾಲೂಕಿನ ಬೈಲು ನರಸಾಪುರ ಗ್ರಾಮದಲ್ಲಿ ಇದೇ ಹತ್ತೊಂಬತ್ತರಿಂದ ಇಪ್ಪತ್ತರವರೆಗೆ ಮೂರು ದಿನಗಳ ಕಾಲ ಸಂದಲ್ ಹಾಗೂ ಉರುಸ್ ಸುದ್ದಿಯ ವಿವರ ಹೊಸಕೋಟೆ ತಾಲೂಕಿನ ಬೈಲು ನರಸಾಪುರ ಗ್ರಾಮದಲ್ಲಿ ಇದೇ ಹತ್ತೊಂಬತ್ತರಿಂದ ಇಪ್ಪತ್ತರವರೆಗೆ ಮೂರು ದಿನಗಳ ಕಾಲ ಹಜರತ್ ರೆಹಮಾನ್ ಶಾ ಮತ್ತು ಹಜರತ್ ಫುಲ್ ಶಾವಲಿ ಸಂದಲ್ ಹಾಗೂ ಉರುಸ್ ನಡೆಯಲಿದೆ ಎಂದು ದರ್ಗಾದ ಮುಜಾವರ್ ತಿಳಿಸಿದರು ಮಾಧ್ಯಮದವರೊಂದಿಗೆ ಅವರು ಮಾತನಾಡಿ ಇದೇ ತಿಂಗಳ ಹದಿನೆಂಟರಂದು ಸಂದಲ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನಡೆಯಲಿದ್ದು ಹತ್ತೊಂಬತ್ತು ಹಾಗೂ ಇಪ್ಪತ್ತರಂದು ಉರುಸ್ ನಡೆಯಲಿದೆ ಉರುಸ್ ಅಂಗವಾಗಿ ಹತ್ತೊಂಬತ್ತರಂದು ರಾತ್ರಿ ಮ ಹತ್ತು ಗಂಟೆಗೆ ಖ್ಯಾತ ಕವಾಲಿ ಗಾಯಕರುಗಳಾದ ನೈನಿತಾಲ್ನ ಝಹೀರ್ಮಿಯಾ ಹಾಗೂ ಪಂಜಾಬ್ನ ಅಸ್ಲಂ ಮುಕರ್ರಂ ಸಾಬಿರ್ ಹಾಗೂ ಇಪ್ಪತ್ತರಂದು ಬನಾರಸ್ನ ಪ್ರಸಿದ್ಧ ಕವಾಲಿ ಗಾಯಕಿ ಗೀತಾ ಜಿಸ್ಟಿ ಹಾಗೂ ಮುಂಬೈನ ದಾನಿಶ್ ಸಾಬಿರಿ ಕವಾಲಿ ನಡೆಸಿಕೊಡಲಿದ್ದಾರೆಂದು ಹೇಳಿದರು ಈ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳನ್ನು ನವಜವಾನ್ ಕಮಿಟಿ ಸದಸ್ಯರು ನಡೆಸುತ್ತಿದ್ದು ದರ್ಗಾದ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿ ಅಲ್ಲಹ್ನ ಕೃಪೆಗೆ ಪಾತ್ರರಾಗಬೇಕೆಂದು ಅವರು ಮನವಿ ಮಾಡಿದರು कपूर तालाब बेंगलुरु डिस्ट्रिक्ट में हजरत रहमान शावली हजरत पूर्शा शावली का बहुत आला साविल दरगाह है हजरत शावली का मुबारक बरोज जुमेरा सत्रह तारीख को मुनखत है अठारह तारीख अठारह तारीख को मुनखत है उन्नीस तारीख को कवाली का प्रोग्राम है बीस तारीख को कवाली का प्रोग्राम है और सबसे गुजारिश है कि इस जश्न सु में शरिकत फरमा कर करें तो नवा मेहमान खसूसी कौन कौन को आते कोई तो नहीं सिर्फ आप वाले बस दरगाह कमेटी नौजवान कार्रवाई अंजाम इलेक्शन है कोटा तो। पढ़ने लेने की वजह से कोई भी दिक्कत नहीं है ऐसी नहीं, तो कोई परेशानी नहीं को पूरा कितने लोग संदोल को जमा होती तकरीबन तो एक पाँच हज़ार से ज़्यादा लोगों का यहाँ हजुम जमा होता है हर साल इसी तरह से हुजुम जमा होता है ये सब बाबा की दुआ से ये सब चार भी है। तो संदोल के मौके पर है दावत का इंतज़ाम हाँ लंगर का लंगर। हाँ।, है। हाँ और कवाली के दिन सुबह में के लंगर का इंतजाम रहता है दो दिन के लंगर हाँ तीन दिन के लंगर का इंतज़ाम रहता है आने वाले लोगों को पूरा इंतजाम लंगर का हाँ जितने भी ज़ाहिर इंजाम आते हैं उन सब के लिए लंगर का इंतजाम है और जो जो कुछ को उनको सहूलतें फ्राहम करना है वो कमेटी के ज़रिए से उनको तमाम तरह की सहूलत फ्राहम कमेटी से करती है संदल नूरानी संद नूरानी संद बड़ोजुम सत्रह तारीख के दिन रात में दो घंटे रात को शुरू होता है और जो संदल की कार्रवाई है बरोज जमेरा 18 तारीख को वो बाद नमाज ईशा के बाद संदल निकलेगा और सारी रात गश्त करता हुआ पहला सफर शहर में सुबह में पाँच बजे ऐसा रहमान शाहवली शावली के दरगाह के ऊपर संदल चढ़ेगा और संदल चढ़ने के बाद संदल चढ़ने के बाद संदल चाह कर चढ़ाया जाएगा अब यहाँ पानी हो गया और तब तक किया दिन दो दिन दो दिन, दो दिन। और कोई सवाल है हवाला कौन कौन आरिमेंटी जहर मियाँ वरोज़ उन्नीस तारीख उन्नीस तारीख बरोज़ चुम्मा का दिन ज़हीर मियाँ और असलम मुकर्रम साबरी की हवाली होगी और बरोज़ हफ्ता उन्नीस तारीख का दिन बीस तारीख का दिन दानिश साबरी और गीता चिश्ती की फवाली होगी दो दिन तवाल। और हम सबसे गुजारिश है कि और कमेटी से गुजारिश है कि और तमाम बैलान सपूर के लोगों से गुजारिश है कि इस नूरानी महफिल में और संदल से शरीफ में शरिकत फरमा कर शवर तारिन हासिल करें और हौसला अफजाई करने का मौका फ़राम करें तो आई नमाज़ असल वरहल वरकू